हेलो फ्रेंड्स, माय नेम इज़ बशीर अहमद एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल बशीर टीवी। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको जो है मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन के बटन है उनकी एक खुफिया सेटिंग बताने वाला हूं। सो दोस्तों, अगर आप देखते होंगे कि आपका जो टच मोबाइल फ़ोन है यानी कि एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन है, अगर आप उसके जो है यहाँ पर नीचे ये 3 बटन जो होते हैं इन पे अगर आप क्लिक करते हैं तो आपको जो है मैं आपको दिखा देता हूँ। इन वाले बटन पे दोस्तों अगर आप क्लिक करते हैं तो आपको जो है कुछ इस तरह की जो है आवाज़ सुनाई देती है, टक टक की। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आप इस आवाज़ को जो है रोक सके और इसके साथ दोस्तों इसमें जो है वाइब्रेशन भी होती है और यहाँ पर टक टक की आवाज़ भी आती है, टिक टिक की। सो दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं इस आवाज़ को हटाना तो दोस्तों इसके लिए आपने सबसे पहले आप जो आपके मोबाइल फ़ोन की जो सेटिंग है उसमें चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों आपके सामने जो है कुछ इस तरह से इंटरफेस दिखाई देगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपने यहाँ नीचे चले आना है। नीचे आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एक जो है साउंड का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर दोस्तों ये स्पीकर जैसा कुछ बना हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। इस पर आपने सिंपली आपने क्लिक कर देना। जैसे दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपने नीचे चले आना। यहाँ पर दोस्तों आपको 2 ऑप्शन जो हैं दिखाई दे रहे हैं, टच साउंड और टच वाइब्रेशन। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊपर वाला टच साउंड है और नीचे वाला टच वाइब्रेशन है। सो सिंपली दोस्तों अगर आप टच साउंड को जो है ऑफ कर देते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अब हमारी जो है आवाज़ नहीं आ रही टिक टिक की, और यहाँ पर दोस्तों जो है वाइब्रेशन हो रही है। तो सिंपली दोस्तों वाइब्रेशन को हटाने के लिए आपने इस वाले ऑप्शन को भी ऑफ कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अब ये हमारा जो काम है वो मुकम्मल हो चुका है। तो दोस्तों, कैसी लगी मेरी आज की वीडियो? अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें। ओके, शुक्रिया।